हाय फ्रेंड्स, ये आज का वीडियो मेरी सर्कल ड्राइंग सीरीज़ का सेकंड वीडियो है। अगर आपने अभी तक मेरा फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको भी ज़रूर देखिएगा। ये बहुत इजी ड्राइंग्स हैं और इसके लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल भी नहीं चाहिए। सिर्फ पेन और स्केच पेन से ये सारी ड्राइंग्स क्रिएट हो सकती हैं। अगर आपको आज का वीडियो पसंद है तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा। जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं उनको मैं थोड़ा सा अपने बारे में बता देती हूँ। मेरा नाम एकता है। वेलकम टू माय चैनल रेनबो डॉट्स बाय एकता खन्ना। ड्राइंग, कलरिंग, पेंटिंग, ये सब मेरी हॉबीज़ है और मैं ये सब कुछ अपने फ्री टाइम में क्रिएट करती रहती हूँ और यूट्यूब के माध्यम से आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। अगर आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मुझे और मेरे चैनल को ग्रो करने में हेल्प करिएगा।